मैदानों में गर्मी बढ़ने से हिमाचल प्रदेश के पर्यटन उद्योग को गति मिली है। राज्य के लगभग सभी पर्यटन स्थलों में होटल पूरी तरह पैक हैं। इससे पर्यटन उद्योग से जुड़े लोग उत्साहित हैं। उधर पर्याप्त व्यवस्थाएं ना होने से पर्यटकों को समस्याओं से जूझना पड़ रहा है। पर्यटन स्थलों में अधिक वाहन आने से पर्यटकों को पार्किंग की समस्या से जूझना पड़ रहा है। कई स्थानों पर सड़कों पर घंटों जाम लग रहा है। राज्य में अधिक पर्यटकों का आना सुखद है, लेकिन पर्याप्त सुविधाएं ना होना हर किसी को अखर रहा है। यातायात नियंत्रित करने में पुलिस कर्मचारियों की कमी महसूस की जा रही है। राज्य में नए पर्यटन स्थलों को विकसित करने की भी आवश्यकता है। नए पर्यटन स्थल विकसित ना होने के कारण पर्यटक प्रमुख पर्यटन स्थलों का ही रुख कर रहे हैं। नए पर्यटन स्थल विकसित होने से सिर्फ संबंधित क्षेत्र का ही विकास नहीं होगा, बल्कि प्रमुख पर्यटन स्थलों से भी भार कम होगा। सरकार को इस संबंध में गंभीरता से प्रयास करने चाहिए। इस बीच देखा गया है कि पर्यटन स्थलों के साथ मुख्य सड़कों के किनारे गंदगी के अलावा प्लास्टिक कचरे के ढेर लग रहे हैं। लोग इधर उधर कचरा फेंक रहे हैं। इसे कतई उचित नहीं ठहराया जा सकता है। यह समझना आवश्यक है कि यदि कोई स्थल किसी को अच्छा लगता है तो उसे गंदा नहीं किया जाना चाहिए। प्रशासन को भी चाहिए कि मुख्य सड़कों के किनारे कूड़ेदान लगवाए जाएं। अन्य राज्यों से आने वाले लोग नदी नालों के किनारे न जाएं और प्रशासन की ओर से दिए दिशा निर्देश का पालन करें। स्थानीय लोगों और पर्यटकों को आपसी सौहार्द बनाए रखना चाहिए, ताकि किसी तरह के विवाद में ना फंसें। सत्य का मार्ग गरिमापूर्ण मार्ग है। इस मार्ग पर चलने के लिए स्वाभिमान और आत्मसम्मान रूपी अनुचरों की आवश्यकता होती है। बिना इनके सहयोग के इस मार्ग पर एक पग भी नहीं बढ़ा जा सकता। सत्य की सामर्थ्य को चुनौती देने के लिए निरंतर परीक्षाएं होती रहती हैं। इन परीक्षाओं में उत्तीर्ण होने के लिए जीवटता से डटे रहना आवश्यक है। सत्य का मार्ग कांटों से भरा हुआ भी है। बाधाएं यहाँ हर समय डेरा डालकर बैठे रहती हैं। इनसे अविचलित होकर जो आगे बढ़ता है वही इतिहास रचता है। सत्य और धर्म का मार्ग एक दूसरे के पूरक हैं। जहाँ नीति है वहाँ धर्म है, वहीं सत्य भी है। सत्य धर्म का सारथी है। सत्य जहाँ चलता है धर्म स्वतः वहीं
अपना मार्ग प्रशस्त कर लेता है। स्टॉप।